दोस्तों, वेलकम टू विनोद कांडा CNC मशीन स्पेशलिस्ट। हम CNC मशीन स्पेशलिस्ट हैं। मशीन ठीक करने के लिए, मशीन रिपेयर करने के लिए और मशीन इंस्टॉल करने के लिए, सील करने के लिए मशीन बहुत बड़ी मशीन थी। ऐसी बड़ी मशीनों को इंस्टॉल और रिपेयर करने के लिए कॉल कीजिए और हम इंडिया में काम करते हैं और ऑनलाइन भी मशीन रिपेयर करवाते हैं और ठीक करते हैं। ऑनलाइन भी वीडियो कॉल पर ठीक करते हैं। मशीन ठीक करवाने के लिए कॉल कीजिए विनोद कांडा 9871628531।